اے قلم کر دے سو سو نمن تو نے جو لہو سے لکھائے وطن کی کہانی ایک آزادی کا سپنا ہدے میں لیے مسکراتی رہی پھانسی پر بھی جوانی دھنیہ ہے جو دھرا کے لیے مٹ گئے ارے اپنے مٹی کی قائم رکھے جو روانی یہی کہتے رہے ہم رہے نہ رہے ہند میں ہوگی قائم ہماری انسانی طرز بدل گئی دکھا دے یا الہیا دکھا دے یا الہیا مدینہ کیسی بستی ہے دیکھا ایک ہی لوگوں روز سنے لا جن دھن سنا دلی ہے ایک تنی اپنے من کے ہی پر لہو لے ہی ٹھیک ہوئی تو پسند کر لے تو کالی سے یہی کے گائی الہی والی چھوڑ دے مٹائے سے نہیں مٹتی مٹائے سے نہیں مٹتی نشانی اس کو کہتے ہیں لیلا بھیا یہ محنت کا مجوری ہو من نہ مانل تو کہ دے دہلی ہم تنیا اور نیک سے بجا دیا بگڑ بات لے لے پیسہ مٹائے سے نہیں مٹتی نشانی اس کو کہتے ہیں اہی سنا کہ لٹا دے باپ کا دولت لٹا دے باپ کی دولت پھٹانی اس کو کہتے ہیں گانا میں ہنسی مزاق تو اپنے جگہ رہل یہ گانا جو ابھر لے دیس کے جوانن کا بات ہو کہانی کے لوگ سمجھ لے بات ٹھیک رہی دس منٹ میں ساری بات بتا دیں انگریزی زمانہ کا بات ہو ہمہن غلامی کے جنجیر میں باندھل رہلی ہمار دیس ہی غلام رہل اور بنوا نہ ہو جھوٹ مٹھوا نہ کتابی میں لکھل سناوت ہی اتہاس اٹھے بات تو ہم لوگ پڑھ لے با 1909 میں ایک انگریز آئے کی یہاں کے کرانتیکارین کے پھانسی پر چڑھواوت رہل لیکن یہ دیس کا جوان پھانسی پر چڑھت گئے نا ہنس ہنس کے انگریزوا سے کہت گئے کہ سالہ انگریز پھانسی کا پھندا اور مضبوط رکھنا جب تک یہ دھرتی ماتا غلام رہے گی ہندوستان کے کتنے لوگ پھانسی پہ چڑھنے آئیں گی اتنے دھرتی پہ بیٹھل ہوا یہی دیس کے لوگ سونے کا چرئی بتاوت رہلن آج جون جون بیپت یہاں پیدا ہو گئے نا کہ گوبروں کو چرئی نہ رہ گئی آڑے سے جہاں گولی چلت ہو یہاں کئی آدمی دیس میں آگ لگواوت ہو کٹواوت ہو اب وہیں سونے کا چرئی با ہو سونے کا چرئی تب رہل جب کو بات بتاوت ہی کرانتی کی جوالا جرم پر جلنے کے خاک جرم پہ جلنے کے خاطر اور کرانتی کے دوت نکلے گے وطن پہ مرنے کے خاطر جی ہاں ماسٹر تنی سنگھ صحیح رہا کہ جکڑی غلام بیڑی میں ماں ماتری بھومی ہے پیاری کر رہے جرم من مانا جب گورے اتیاچاری رائے لاجپت لالا اور ہے رائے لاجپت لالا سابر کر بیر جھجھارا اور انگریزوں بھارت چھوڑو دیتے تھے ہند میں نارا اعلان رہلے جوانن کے کہ تو لوگ کے رہے ہیں نہ دے وہ انگریز کا نام رہل کرجن وائلی جو 1909 میں یہاں کے لوگوں کے پھنسیا پہ چڑھاوت رہلن
तो बिरहा में थे बात हम बता देब, हमका बताई इतिहास में लिखल बा। एक नजीर हमके मिलल बा, भैया लोग पढ़ल लिखल लोग यहाँ बैठल हुआ, इतिहास में ये लिखल बा कि हमारे हिंदुस्तान में कितने क्रांतिकारी जवान हुए, जिनका नाम है पंडित राम प्रसाद बिस्मिल, चंद्रशेखर आजाद, भगत सिंह, सुभाष चंद्र बोस। लेकिन एक नई बात का मिलल बा कि आज तक हिंदुस्तान में केवल दो क्रांतिकारी ऐसे पैदा हुए थे जो लंदन में जाकर अंग्रेजों की चुल्हान में घुसकर गोली मारे थे, तीसरा कोई पैदा नहीं हुआ था। एक का नाम है उधम सिंह, जो अपने बाप का बदला लंदन में वो सारन के घरे में जाके लेलन, और एक जो रहना उन्हीं का बिरहवा उभले, तीसर के ना भल होई तो लोगन बताया। इनकर नाव का रहल थी मदन लाल धिंगरा की, अरे चढ़ती उम्र जवानी और रग रग में तूफान मारा लोहू जब हिंदुस्तानी। एक से खासियत और सुन ला, उधम सिंह तो अपने बाप का बदला लेलन, और मदन लाल का माता पिता इतिहास में लिखल बा कि मदन लाल के माता पिता देशभक्त नहीं बल्कि राजभक्त रहे, मतलब अंग्रेजन का मदद करे वाला रहलन। और उन्हीं के लड़का के पता लगल कि साला करजन वायली अंग्रेज हिंदुस्तान के क्रांतिकारियों को फांसी पे चढ़वाता है। 18 बरस का उम्र रहल मदन लाल का, पंजाब में उनका घर रहल, नाव रहल मदन लाल धिंगरा। कसम खा लिया जवान कि अरे साला अंग्रेज, तुझे पाताल में भी होगा तो जिंदा नहीं छोड़ूंगा। घर से दामोदर सावरकर के पास मदन लाल गैलन, कलन गुरु जी घर छोड़ के तोरे शरण में आ गई, अपने टोली में हमके रखला, हम होंगे क्रांतिकारी जवान बना दा, और अपन चेला बना ला कहना, अरे बेटा क्रांतिकारी बनना आसान नहीं है, अंग्रेजों का पहरा है, अंग्रेजों को पता लग जाएगा तू भी 18 बरस की उम्र में क्रांतिकारी है तो के अंग्रेजवा पकड़ के तोरे तनी सजाए कर दी है, तो के तेले में खौलावे लगी है, और जब बर्दाश्त ना हुई तो यहाँ के सेरवन का तू नाम बता देबा। मदन लाल कहने गुरु जी घर छोड़ के आए लही बहकावा मत, जिंदगी दे देव, बाकी अब लौट के घरे ना जाब जब ले वो साला के मार ना ले। एक जी दे लड़का का रहल तो तरज बदल गई, विवाह में कुल तमाम धुन निकल बा, ये धुन के बालेश्वर गवैया गावन, उनका तनी अलग हिसाब किताब बा। बिरहिया दूसरे बले गई है, भरत शर्मा दूसरे बले गई है, और तीसरे बले गावन वो गावे लगे हैं रे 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 रे। चंदवा चदनिया से प्यार मांगेला, अरे प्यार मांगेला रे यंगा नहीं आमे नी बुला अना इतना तरज बता देली। मदन लाल कहने कि अगर हमके क्रांतिकारी बना दे बा दूल्हा इतनी व्यंग वाली बात हो कि गोरी दुल्हन का घुघटा हटाए देबा ना, ए गोरकी का कहना कि हमके जब भर्ती कर लेबा तो गोरी दुल्हन का घुघटा हटाए देबा ना, अरे हटाए देबा ना रे अपने घरवा से सार के भगाए देबा ना। कहो लड़का लोग बुझा तो बतिया ना कि अपने घर वहां से सार के भगाई दे बना। कहना रे बेटा बोले साबर कर ले क्रांति कई छा, बोले साबर कर ले क्रांति कई छा, बोले साबर कर ले क्रांति कई छा। अरे बेटा मदन लाल अगर इस दल में भर्ती होना है तो शक्ति का पहले, शक्ति की पहले होगी परीक्षा, शक्ति की पहले होगी परीक्षा, शक्ति की पहले होगी परीक्षा। अरे जोर का अजमाइश कर जाई कि खाली बतिया वाला कि कोनो कमो करला, कहले जल्दी अजमाइश कैला गुरुजी, दुखी जननी का बेई छोड़ाई दे बना, छोड़ाई दे बना रे अपने घरवा से सार के भगाई। सुना भैया मफलर वाला, बस 10 मिनट ढेर ना, इतनी बात कहने कि तोर परीक्षा बेटा ले जाई, परीक्षा में यह बताने कि तोरे गदोरी में सुई डाल के ए पार से ओ पार ही सुई निकालल जाई, और सुई चुभावत का तनिको आँख कह देबा चाहे आँख मुन लेबा तोके में भर्ती न करम। क्या हिंदुस्तान की धरती है भाई लोग, बुरा मत मनिया जा, हमहन के खाली बुखार आ जाए,
डॉक्टर साहब कह रहे हैं कि दवाई से काम ना चली, तनी इंजेक्शन लगी, काम तो अपने बाप बुखार छुड़ाओ के बाद मुंह 17 किस्म को हुई। कितना जने कहना कि हमके बड़ा लग गए ले ई बात हो। वो लड़का तैयार भेल मास्टर तुम तो आगे बढ़ाता बिरहा तनी देशभक्ति गीत बा, एमे ढेर कुल गड़बड़ सड़बड़ तरज ना हो भैया, बात लोगन समझ ला परीक्षा कैसे लिया बा हे लड़का के। और तरज वह आ गई कि बीड़ी पी के धुआं उड़ौलू, बीड़ी पी के धुआं उड़ौलू, पान खाए ओठ लाल, जमाना तो हरे बा, अरे अगल बगल में चाहे में हो में। यह धुन हो, हम तो खाली फेर में रही ला कि धुन निकल ला, नई होगी पुरान हो, बहुत धुन कर रिसर्च कर दिले कुल पुराना, खाली झूठों आदमी कहूँ कि नई आ गई। जोने समय बिराह में ढोलक हरमुनिया ना बजत रहल, हमन के बाप दादा लोग आवत रहने, पुरनिया लोग खाली करताल पगावे, तो है तो नई न हो घरी कि अगल बगल में खोसैलू रुमाल, जमाना तो है बा, बिना ढोलक हरमुनिया के हमन के बुजुर्ग लोग गावत रहलन कि हुआ दीवाना सीरी पर फरहार समझ मन सांवरिया, चाहे नयकी जानला चाहे दादा लोग को पुरन की जानला, यह धुन हो। तो चला वही कहानी पर, कैसे वो मदन लाल के परीक्षा लिया था कि करें परीक्षा सुई चुभावे, करें परीक्षा सुई चुभावे, निकला तनिकना यार राह में क्रांति के, अरे हंसे बहादुर, अब हंसे बहादुर बदले नहीं निगाह राह में क्रांति। क्या धरती है हिंदुस्तान की, 18 बरिस का लड़का रहे मदन लाल, गदोरी में सुई डाल के पार से वो पार निकालल गई, तनी सा आह ना कहले आंख ना मुल्लन, लेकिन खड़ा होके हंसत रहलन कि जीवन मरण कमन में जनके, जीवन मरण कमन में जनके, अरे ना तनिको परवाह राह में क्रांति के, यही मन में केवल, यही दिल में केवल, यही दिल में केवल आजादी का चाह राह में क्रांति के। गुरु जी गदोरी में सुई चुभौला सफरे तक करे जवाब बर्छी गोदा, हमें क्या फिक्र है मरने की, हमें तो आजादी चाहिए, उस अंग्रेज को मारना है। तो परीक्षा में पास हो गई लन, कहानी हमारे वहां पहुंच गई कि परीक्षा में जब पास भइलन तो दामोदर सावरकर के टोली में भर्ती हो गई लन। तब तक अखबार द्वारा हिंदुस्तान के लोगों को खबर मिली है कि पापी करजन वाली अंग्रेज, बंबई के माने जाने क्रांतिकारी जवान बाबा सावरकर को काले पानी भिजवा दिया, उनके 3 साथियों को फांसी पे चढ़वा दिया। आप लोग मौन हो गए हुआ, हिंदुस्तान को लोगवा ये दुखद बात के सुन के बैठ के लोग रोवत रहलन झंकत रहलन, अरे साला करजन वाली अंग्रेज दामोदर साहब बाबा सावरकर को काले पानी भिजवा दिया, 3 साथियों को फांसी पे चढ़वा दिया। ये खबरिया जब दामोदर सावरकर के लगल, अखबार उठाए के पढ़लन तो अपने टोली के जवानों से कहलन, जवने टोलिया में लड़कवा भर्ती बा, का कहलन कि अरे दामन में माँ के दागी ना लगी, कि ये ऐलान वीर सावरकर जो समय भागी, विप्लव के बल बेदी पर सावरकर ने ललकारा है, पकड़ के मारो हत्यारों को साथियों को जिसने मारा है। तब मदन लाल धिंगरा का हृदय बार बार धिक्कारा है, जय बंदे मातरम बोल पड़े, हमें वतन प्राण से प्यारा है। कहने की गुरुजी इतना जने के भर्ती करके पूछत हुआ, हमें खाली कह दा यह काम हमें दे दो गुरुवर, निश्चित करके दिखलाएंगे और ससुरारी वाले सालों को मारेंगे या मर जाएंगे। कहना तो के मालूम बाबू कहाँ रहला, कहना ऊपर परो सारे हूँ, तो गुरु हुआ भर्ती कैले हुआ खाली कह दे बात, तो बतौली की पताले में हुई तब वो बिना मुहले लौटबे न करब। मदन लाल ढिंगरा से दामोदर सावरकर कहने की जा बचवा तो के आदेश है बा, जोने समय चल देने हो, ये देश के आजादी बदे कितना बहुरूपिया लोग बनल बा, आपन रूप मदन लाल साधु का रूप बनौलन, एक ठे किताब लेलन और किताब के पन्ना भीतर से काट के वही में रिवाल्वर धर लेलन और किताब यही कांखी में दबाए लेलन। देखे वाला यह बतियाओ कि कोनो बड़हर महात्मा हुआ जना तो कुंभ नहाए जात हुआ, वही किताबी में रिवाल्वर बालो बताओ कि रामायण ले ले हुआ पढ़त हुई है साधु बाबा।
तो साधुए के रूप में चल देहलन त लय यहाँ फेर बदल गई। ई जौन बा निर्गुणी भजन बा बिहार का गीत बा प्यारे पिया माताला बहवा कयार पिया पर दुखिया भइले रा नई धुन में आजकल चली आई भाई है कि लगनी चुनरिया में दाग हो बिना जनले सुनले लेकिन ये लड़का का कितना ऊंचा विचार बा 1909 में कि जननी का कटब कलेश भेष जोगिया के धई के और भैले भिखरिया नरेश भेष जोगिया के धई के। ये भैया चारों ओर घूम घूम साधुए बन के चारों ओर घूम घूम पतावा लगावल है। बोले किनारे बाबू हरे भैया पढ़त हो गया तोहरे विषय का बात बा इतिहास का बात हो मदन लाल धिंगरा क्रांतिकारी जवान का कहानी बा कि ये भाई बाप चारों ओर घूम घूम ई पतावा लगावलन और करजन वायली कथा जब पवन का कैलन कि चली भैने लंदन के देश भेष जोगिया कह धई के। कौनो आदमी बतौले बागी तू साधु महात्मा होए के महाराज उ करजन वाली अंग्रेजवा के लेके का करवा उ तो बड़ा तपल साहेब आ रहल है हिंदुस्तान के कितना लोगों के मुआए के फांसी पे चढ़वाए के अपने गांव चल गए लंदन। मदन लाल कहने की तब तनी लंदन है चल चलो भैया तैसा सरकार के हम देखल चाहत है जाके मदन लाल लंदन में रह लगलन। लेकिन भाई लोग उनके फेर में रहेंगे कहिया उ सारे भेटाई हमसे मिल गए मौका जहिया लंदन में पहुँचलन वही दिनवा वो करजन वायली अंग्रेज अपन जन्मदिन मनावत रहलन। ओ सार के तने ना जानकारी बा कि अजुए मोर मुहू वाला दिन हो मनावत हुआ जन्मदिन दिन उनकर मुँह के निरा गए हो उनके पता ही नहीं बा कि हमार पाहुनो यही आयल हुए साधु बन के घूमत हमन। तो तनी सा यहाँ वो बेला आ गई कि जन्मदिन खुशहाली का दिन न होला तो कभी जी एक ठे खुशहाली का तरज लिख दे नहीं हवा और वो धुने आ गई वो टाइम ही गावल जाले हम आप गरीब अमीर संसार बेटवा के लोग ब्याह करे चल जालन वहाँ देख ले होगा कि ब्याहे में मेहरारू एको पद छोड़ती ना दुल्हा के लगाए के आजी काकी नानी मौसी फुआ डकरे सब गाड़ी दिए बरती हवा खन के बाहर राजा क्या मजा आ रही है गजब का दिन होला उस गरी है आदमी कथो की मजा आ रही है। आजकल तो गाड़ियों ने बदल गई बात डिस्को में चलत बा कि मोरी सारी कचार मोरा साया कचार मोरी सारी कचार मोरा साया मोरे चेचर में साबुन लगा साले तुमको न करिया घरा मोरे चेचर में साबुन लगा साले तुमके न करिया घरा दे मोरे चेचर में साबुन लगा साले तुमके न करिया घरा दे। बाप रे बाप इस हो गई है कि मोरे चेचर में साबुन लगा साले तुमको नौकरिया धराए देबो नी पढ़वा वही में चपिए कलंगे से बैठ के कि मोरे टेक्टर में साबुन लगाओ साले तुमको नौकरिया धराए दोगो उन्हें का लेना देना चपत हो कि हम नौकरिया वो थी। अब वही ने देख ले होगा कितना मेहरारू का 99% का हो हाल चाल ठीक बा ना हो ठीक बा आजकल तो बड़ा सेसर चलत हो सेसरवा के तो सेसर बताओ नहीं कहे नहीं बहनी घड़ी खूब से सर चलत हो थे सर के हो एक ठे मेहरारू हमसे मिलल बूढ़ रहनी कली माता जी समाचार ठीक है कहनी हो ठीक हो तो लोग तो बनारस सुना जला सुन ली कि पॉइंट में दो आदमी मार गए हूँ मतलब कैंट के कहत रहनी दादी कहनी कि को बचवा बनारस जला सुन ली कि पॉइंट में दो आदमी मार गए हूँ हम सरवा बुझ नहीं पाए कि पॉइंट में मार गए हूँ बाद में हम लख ली कि कैंट के ही बता रहे हम कली कि हाँ माता राम
दू आदमी मारल हुआ कहनी हाँ सुन ली की करतूसो लगल हम कहली सही कहते हो करतूस लगल औरतन के बाद तो लोग तैसा मन हरियर करे बदे हम बता दिली है आ बिरहवा में वो धुन लिखल हो ये तो दुल्हा के गवाले और घरवा जहाँ से बरतिया चल गई बा खाली मेहरारू बचैनी एक आध से बुढ़ऊ दादा लोग घर अगोरे के रहलन सारी रात मेहरारू बेचारी गई हैं बजई हैं कुल मिलाए के बुढ़वन का बात को गलत ना हो घरवा अगोर दी है कौनो मेहरारू एक आध से पजामा पाजी हच दे इंस्पेक्टर बन जाई तब कहो के पढ़ जाए के बा पौले पैजामा पहले एक आध से फटही टोपी ओपी रख के कपारे पर पहले दादे केहन जाई बुढ़े साले उठ दरवाजे में पुलिस आ गई है और कुल हंसे पर रही हैं मतलब ओहरो खुशहाली बात एहरो खुशहाली बात वही में कोनो पगड़ी बांध ली तो हरवाह बन जाई अब अपने में सवाल जवाब गई एक लाइन गीत का नमूना बा कि कैसे कर गे हुआ बोआई अहो गोरी ऐसे ऐसे औरतों के गीत है भाई लोग हम अपन दूसरे वाले लहोले ही कि कैसे करके हुआ बोआई हो गोरी ऐसे ऐसे कैसे करके हुआ कटाई हो गोरी ऐसे ऐसे हम ही लहोले ही कि पतरी कमरिया का गोरी हो लचकाए मार बालम बात के समय ला पहुंचा लूंगा लंदन में जहिया की मदन लाल साधु बन के पहुंचा लूंगा तो का हो था कि करजन के घरे खुशी छाई हो यही ले सुबह रहे जन्म दिवस मनाई हो अइले सुबह दिनवा बिरहा में यो बतौली की बनौआ बात ना है इतिहास में लिखल बा लंदन में कवन जगह रहल ही सुनला कि जहांगीरहाल सजल झालर बिजुरिया जहांगीरहाल सजल झालर बिजुरिया और छलकला जाम नाचे गावेली पचुरिया साहब रहे मुसकाई हो अइले सुबह दिनवा तमु लगल बा बिजुरी बत्ती बरत हो मदनलाल साधु के रूप में वही रुक गई सुन बेटा बोल मत छोटका लड़का एक चाय के दुकानदार से पूछल कहो भैया ये तमू लगल हो बिजुरी बत्ती बरत है कोनो बरात तो यहाँ नाने आवे के हो चहवा वाला कहले बाकी साधु बाबा तुम्हार दिमाग नाना खराब हो कहाँ मकान है संभल गए हिंदुस्तान के क्रांतिकारी जवान कहना कहे कि नाराज होला भैया अपनो मकान लंदन में हो हम तो बनावटी साधु बन के हिंदुस्तान गए लिए वहाँ के क्रांतिकारियन का पता लगावे कहले तब तो हूँ अपने आदमी हुआ पहले आप चाय पी ले एक कप चाय पाएगी ने मदन लाल पिए लगलन और उनसे पोल ले लगलन अब बतावो था कि तमू ना लगल हो आज करजन वाली अंग्रेज का जन्मदिन मनावल जात हो जहांगीर हाल के अंदर कहले कहो भैया हमके न्योते ना बा हम भितरा कैसे हलब चाय वाला कहलत कि साहेब लोग को भाषण होला तो कोनो पूरी खाए के न्योता ना देलन कहीं कहीं माइक द्वारा गांव में बाजार में अलाउंस किया जाता है फला नेता फला टाइम को फला बाजार में आएंगे और कतों कतों कागज छपाए के लुटावल जाला तो अगर ऐसा न्योता चाहे तो 10-20 टे कागज हमारे दुकनवा में धयल बा छपौले रहला ना वो ले ला भैया कहना एक कैठे मिल जा ठीक रह सबूत एठे चाहते ना भीतर हले बदी कि कोनो सारे अंग्रेज आना कानी ना करेंगे कहाँ जात हुआ एक निमंत्रण कार्ड जब चहवा वाला दे देना मदन लाल के तो कितना खुश हो गई ना बताओ थी कि रामा रामा हो यारे मोरे रामा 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 हो यारे मोरे रामा मिली है कब दुश्मनवाना मिली है कब दुश्मनवाना सोचे मदन लाल मरदनवा मिली है कब दुश्मनवा गए एक पाई बेसवा साहेब का थई लेना बेसवा साहेब का थई लेना पहुंचे महफिल के दरनवा निमंत्रण कार्ड पाके मदनलाल ढिंगरा लंदन के अंदर साधु का रूप हटा के अंग्रेजन का रूप बनौलन हाइट वोट एकदम सही से लगाए कि रिवाल्वर बाकी हो कखिए में आदमी ही बतियावे कि यो कोनो भारू साहेब हूं
और बगलिया में उपन्यास ले लूं पढ़े बदे के। जहांगीर हाल के अंदर हिंदुस्तान का पट्टा मदनलाल पंजाब का रहने वाला जाके पीछा वाली कुर्सी पे बैठ गईलन, और जौने समय कुर्सी पे बैठत हवन वो अंग्रेज अपने भाषण के तहत यही कह रहा था, गरूर में पागल हो गया था, मेरे लंदन के शेरों अगर हिंदुस्तान में जाना, हिंदुस्तान के क्रांतिकारियों को खोज खोज कर फांसी पे चढ़वा देना। सुन के अंग्रेज सब ताली बजावत रहने तर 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 तर। मदन लाल भी दुख जाए उल्टे सीधे पिटने की, अच्छा हित बड़ी अच्छी नीति घरी तू पढ़ा रहा हुआ कि मतलब जे हिंदुस्तान में जाई तो वहां के आदमी के फांसी पे चढ़वा जाई, यो दो एक दिन तलिया हुए में मिला के ठोकलन, कैसे मारूंगा साले को दूर बैठा है। जो थवन मौका मिल गया भाषण कर खतोलन वही रहा जहां वो गए हुन, तो ये भैया मौका का मिल गया कि साहेब जो है शराब पी लेलन मस्त हो गेलन, तो दूसरे बले बतियावे लगलन। अब अहिले तो कहलन कि मेरे लंदन के शेरों अगर हिंदुस्तान में जाना, हिंदुस्तानियों को फांसी पे चढ़वा देना। दरुइया जब पी लेलन तो कहलन कि मेरे लंदन के अब तने रंग में हो गेलन, लेकिन कहत हुआ कि साहेब जब नशा में हो गेलन तो यह कह लगलन, संगवा कदमिया स्वागत में गरबा में लगल माला पहिरावे, सरकार से हाथ मिलावे, रामा रामा हो रे मोरे रामा, रामा रामा हो रे मोरे रामा, गजरा स्वागत में पहिनावे, गजरा स्वागत में पहिरावे, हसा हाथा मिलावे ना, हसा हाथा मिलावे ना, डोलल मदन लाल कह मनवा, मिली है कब तू मनवा, मिल गया मौका। लोग रहलन माला पहिरावत, सरकार से लगना हाथ मिलावे, मदनो लाल एक माला लेके एकदम तैयार। गुणत ये हुआ कि माला पहिराई व हाथ मिलाई व गोली मारब, तीनों काम संगे हुई तब तो सफर जाई। और तनिको चुकब तो ये अंग्रेज सारे हमके पहले मुआ दी हम, हमार कसमिया न पूरा हुई उन गुरु जी से कहे कि हम चलल है, तो का कैलन नहीं हो माला ले लेलन। वो समय का बयान है भाई लोग कि एक हाथ वो कौन बाया, दुश्मन है साला मिला दो बाया मार दो दहिना से गोली, बाया दहिना से लेना देना का हो, एक मारना हो सीधे। तो साहेब सबसे हाथ मिलावत जब मदन लाल का नंबर आ गया तो यो माला लेके तैयार रहलन। एक हाथ साहब से रहे मिलाई बाका लंदन में, अरे एक हाथ साहब से रहे मिलाई बाका लंदन में, और दूजे हाथ देहल पिस्तौल चलाई भैया, कोई देखा कोई देख न पाया, अरे संसंग छूटी गोली हो, और साहब गिर गए जमी के ऊपर तब बंद हो गई बोली हो, अरे खून का बदला खून से लिया चुकाई बाका लंदन में, इनकलाब जय बंदे मातरम खाई बाका लंदन में। सुना भाई बड़ी बड़ी बातें में बकाया हो, गोलियां तो मार देलन, अरे मची खलबली अंग्रेजों में, यो बेटा और लंदन में मच गया हाहाकार, पकड़ो पकड़ो भाग न जाए, अरे वो चौमू घेरा जहला डाल खौफ नहीं मन से बराबर, और खड़ा हिंद का बीर जुझार हाथ हथकड़ी मदन लाल के, मार देलन, लेकिन जहांगीर हाल के बहरे ना निकले पौलन, भीतर ही हो पकड़ गईलन, हाथ हथकड़ी मदन लाल के काल कोठरी कारागार, चला मुकदमा जब नाहर पर मृत्यु दंड देहलस बदकार, कलम तोड़ जज देखे मदन के कि निर्भीक निडर हसे सरदार। लंदन में मुकदमा चलल, और मुकदमा के दौरान यही का राज वही के दुहाई वही के न्याय करना बा, अंग्रेजी जज जोन बा फांसी का सजाए सुना देलस, इस लड़के को फांसी होनी चाहिए। जैया सजाए सुनावल गई इजलास के सामने मदन लाल खखाए के हंसत रहलन, जजवा का दिमाग खराब बाकी बाप रे बाप, बाहरे हिंदुस्तान का धरती बाहरे हिंदुस्तान का लड़का तो के रोए की चाहिए, संदेश सुन के तू हंसत होगा। मदन लाल जवाब देलन कि हिंदुस्तान के एकदम आवारा आदमी रह लियो भैया,
खाली इतनी बदे हम हंसते कि वहां का बिना मतलब को आदमी हम रही हंस के इतने कारण बा यह ना चीज शरीर भारत माँ के काम आने वाली है फांसी में चढ़ जाई मतारी के कामे आ जाई यही खुशहाली में हम हंस रहा है मन ना मानत बा मनवे में सोचत बा यहाँ के लोगन बदे कि अरे स्वर्ग सारा है धल्या धन हो मदन लाल जन्म तुहारा ऐली खबरिया जब मदन के घर अब वो बात का मतलब तो लोग के बताए कि मदन लाल का माता पिता देशभक्त ना रहल बल्कि गद्दार रहलन खबर आ गई घरे तोरे बेटवा के लंदन में फांसी हो जाई माई बाप से जब कहायल भगवान क्योंकि माई बाप ऐसा न दे जैसे उनकर माई बाप रहलन साफ शब्दन में लोग यह कहले बा कि माई बाप कैले मिले से ही नकारा मदन लाल का माता पिता कहले कि जौने अंग्रेज की हमन देवता समझत रहली जेकरे बदौलत हमारे रुपया कमात रहली आज वो अंग्रेज के हमारे बेटवा ना गोली मरले बा समझ ला हमारे भगवान के मरले हो ऐसने आवारा बेटवा का हम लोग माई बाबू हैबे न करी उसे के मिले जाई लंदन में यही बात का दुख मदन लाल की रहल कि आज हम ऐसने कमाई कह दे रही कि तैसा हमार माता पिता भैया हमसे मिले ना आईलन फांसी का दिन यार आ गेल फांसी वाले दिन वहां के पहुंचल बा हो कि गुरु हो सावर कर मिले गई ने जेलावा में जन गदुरिया में सुइया चुभाए के चेलावा बनौले रहलन फांसी के ठीक समय में पहुंचलन ए भैया गुरु हो सबर कर मिले गई ने जेलावा अब कह न मदन लाल बतिया बिचारा फिर हंस पड़ा है एक बार हिंदुस्तान का शेर अपने गुरु के देख के यह कहलन का कहलन कि गुरु हो गोसैया तनिका छुए दचारा अरे गुरु जी तनी गोड़वा छुआ दा माई बाप सब कुछ हुआ तू हमारा ओ लसिया हमारे में हथा वजलैया और छुए नहीं पावे हमार परिवार अरे देखे जन्म धरतिया पयाई बहे जबले गुलाम रही है जननी हमारा ये बता बड़ी ऊंची बात कहा है गुरु देवता तनी गोड़ छुआ दा अपने चिलवा की एक से भीख दे दिया मुले के बाद हमारे फांसी के बाद संसार हमारे लाश के छुए इतना ध्यान दिया कि हमारा लसिया जोन बा हमारे माई बाबू भैया के मत छुए दिया यह मंगनी मंगलन और वचन दे रहा हूं गुरु जी जब तक ये धरती माता गुलाम रहेंगी इस धरती के लिए बार बार जन्म लूंगा और बार बार मरूंगा बात हमारे कह रही है कि अरे गोरवन के देशवा से मार के भगाई बे और फांसी का फंदा चुमा बार भैया हो अंग्रेज कलस करे लड़का पढ़ के मत बतियाओ मुंह लेके समय तोरे करीब बा फांसी पे चढ़े वाला हुआ इसने कमाई कैला कि तुहार माई बाबू भैया तो से मिले न अइलन बड़का वीर अपने के समझत हुआ मांग ले कुछ मांगना है लड़के जा रहा है इस दुनिया से मदन लाल कहलन की हिजड़ा साले भिखमंगा तू क्या देगा रे तू साला दूसरों की आबरू लूटता है दूसरों का गाँव लूटता है दूसरों का देश लूटता है भिखारी साले तू क्या देगा तुम साले अंग्रेजों में हिम्मत है जुर्रत है तो एक भीख नहीं मांग रहा हूं अपनी बात कह रहा हूं हिम्मत पड़े तो दे देना फांसी के टाइम ही है एक से बात अंग्रेजन से मंगनी मंगलन कि मरने के बाद फांसी के बाद हमारी लाश को हमारे गांव पंजाब भिजवा देना समझ जाऊंगा साले अंग्रेज तू बहुत बड़ा हिम्मती है और वीर है तुम्हारे पास हिम्मत है यह तुनहन से हम मांगत है कि तुनहन को हिम्मत पड़े तो खाली लसिया हमारे गांव में भिजवा दिया
इतनी बात जब कहला ना अंग्रेजन का थारा हिलत बा की बाप रे बाप, यह तो बड़ी ऊंची बात खतरे की बात कह रहा है। ऐसे लड़के की लाश अगर इसके गांव इसके देश पंजाब भेजी जाएगी, पंजाब के बच्चा बच्चा का खून खौलेगा और पंजाब का बच्चा बच्चा मदन लाल बन के लंदन में आएगा, जो यहाँ के अंग्रेजों को खोज खोज कर गोली मारेगा। सही तर्क लगौलन सब कि एक मुहत देरी ना तुरंत एक यही लंदन में तुफवाना हो तो का भैल गाना के अंतिम निष्कर्ष बा बाबा। अरे लंदन देखा लंदन के नगरिया भारत कहिरावा, हंस हंस फांसी पर झूला नवा झूले ला दियावा, मंगलन की जले वतन में लाश मेरी अंतिम इच्छा बतलाए हो, अब मगर दूसरे कब्रिस्तान लंदन में ही तो पवाए हो, अंतिम इच्छा पूजल ना धराला भीरावा, आहत पासी पर झूला नवा झूला गुरु बिहारी गुरु पत्तू धन देश भक्त बैरागी, ज्ञानी छैबर मातृभूमि के सेवा में मन लागी, दामन में माँ के दागी ना लगी, शारदा चरण में गुरुजन भक्ति भावना जागी, दामन में माँ के दागी।